Hi guys, welcome to the revision session of Simple Harmonic Motion or SHM. My name is Jatin Gupta. I am an IIT Delhi pass out and मुझे विद्या मंदिर क्लासेस में पढ़ाते हुए 4 साल हो गए. Alright, and guys, hopefully आज के सेशन के बाद you will be able to solve most of the problem from JE mains and JE advanced as well. Alright, and काफी misconceptions या कुछ doubts होंगे वो clear हो जाएंगे. So guys, let's first start with the list of topics of simple harmonic motion. हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी होती हैं इस चैप्टर के अंदर. So let's quickly go through that. So the first thing that we talk about is oscillatory motion. Oscillatory motion is a to and fro motion about a mean position. हम उसकी कुछ basic physical quantities जो उसको describe करती हैं उसकी हम बात करते हैं, जैसे time period, angular frequency, frequency, amplitude, and the presence of a restoring force, जिसके वजह से object SHM execute, sorry, oscillatory motion execute करता है. Then we talk about a special kind of oscillatory motion, which is simple harmonic motion. Simple harmonic motion में क्या होता है कि the restoring force is directly proportional to the displacement of the object from its mean position. फिर हम उसकी dynamics की equation लिखते हैं. Dynamics की equation से we figure out कि what is the position as a function of time, and then using that we can find the rest of the functions, velocity as a function of time, velocity as a function of position, acceleration as a function of time, acceleration as a function of position. And forward carry karte hue, then we talk about the energy analysis of the system. Ki agar koi particle SHM execute kar raha hai, to uske paas kuch kinetic energy hogi, uske paas kuch potential energy hogi. To how to find that out, what are the functions, what are the variations of kinetic energy with time and position, and same as with potential energy. And then we find out the total energy of a particle executing SHM remains same. All right. Then after we have done all that, then we move on to how to find the time period of oscillations for a particle. So we do the analysis of objects executing SHM, and हम उसका पहले dynamics का part करते हैं और फिर dynamics equation से हम judge करते हैं कि उसका time period कैसे निकालना. And then we move on to the most important part कि यही जो सारी चीजें हमने linear SHM के लिए develop करी होती हैं. फिर हम उनको एंगुलर SHM के लिए लगाते हैं, पार्टिकल्स जो एंगुलर, जिनकी एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सिंपल हार्मोनिक फंक्शन के अकॉर्डिंगली वेरी कर रही है. एंड वी टॉक अबाउट ऑल दोस फंक्शंस जो हमने लीनियर SHM में बात करी थी. यहाँ पे बस पोजीशन की जगह एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो जाता है, वेलोसिटी की जगह एंगुलर वेलोसिटी हो जाता है. एंड देन वी टॉक अबाउट द एनर्जी एनालिसिस एज वेल, एंड यहाँ पे भी टोटल एनर्जी रिमेन्स कॉन्स्टेंट. ऑलराइट, नाउ लेट्स टॉक अबाउट व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस टॉपिक इन द JE मेंस. ऑलराइट, तो जे मेंस में अगर हम देखते हैं, एनालिसिस करते हैं कि हाउ मेनी क्वेश्चंस हैव कम इन द पास्ट 4 इयर्स, तो 2020 के अंदर गाइस 6 पेपर्स के अंदर ओनली 2 क्वेश्चंस केम. बट अगर 2019 की अगर मैं बात करता हूं, 2019 के अंदर वी कैन सी कि 17 क्वेश्चंस केम इन टोटल ऑफ 16 पेपर्स, एंड 2018 और 17 के अंदर 4 क्वेश्चंस इन 2 पेपर्स. तो ऑन एन एवरेज अगर मैं थोड़ा सा अंदाजा लगाता हूँ, तो आई कैन से रफली कि हाँ, एक क्वेश्चन एक पेपर के अंदर आ सकता है. Right. So one question per paper can come. Okay. What are the most important things in SHM? So first of all, the most important thing जो हमें आनी चाहिए, that is how to find the time period. कि कोई भी object है वो SHM execute कर रहा है, first ही judge करना कि वो SHM कर रहा है या नहीं कर रहा है. अगर SHM कर रहा है तो how to find the time period. And then once we know कि वो कोई particle SHM कर रहा है, then we should be able to write its position as a function of time and velocity as a function of time. And lastly, we should be able to do the energy analysis. So, हम किसी भी object के लिए अगर ये 3 चीजें कर सकते हैं, तो then we can solve most of the problems of SHM. Alright? And कुछ हम जो basic prerequisites अगर यहाँ पे करना चाहते हैं इस chapter को बढ़िया से पढ़ने के लिए, तो we should have a strong background of kinematics, dynamics, and energy moment, which is the work power energy वाला part. अगर हमें ये सारी चीजें आती है, motion and 1D वाला part अच्छे से आता है, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन बढ़िया से लगाना आता है, और हमें एनर्जी एनालिसिस करना आता है, ऑब्जेक्ट्स का लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी ढंग से लगा पाते हैं, ये सारी चीजें अगर हम कर पाते हैं, तो फिर हम इजीली इस चैप्टर को स्टडी कर सकते हैं. एंड बिकॉज एंगुलर SHM इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक इन दिस, तो हमारे अगर बेसिक रोटेशनल मोशन के फंडे अगर क्लियर हैं, कि बेसिक फंडे की जैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे निकालना है, टॉर्क कैसे निकालना है, ये छोटी छोटी चीजें अगर हमें आती हैं, तो वी कैन we will be able to solve most of the problems of SHM. All right. So without further delay, guys, we'll start the revision. And मेरा जो revision का pattern रहेगा, that will be something like this, कि I'll put up a question and then we'll discuss the concept जो उस question को solve करने में help करता है. And in this way, we will revise the entire chapter.
So the first question that we want to solve is, a particle is performing oscillations about x is equal to 2 meter. The maximum x coordinate of the particle is x is equal to 6 meters. Also, the particle takes 2 seconds to move from x is equal to 2 to x is equal to 6 meters directly. Find the time period, the angular frequency, and the minimum x coordinate of the particle during the oscillatory motion. All right. So, hum pehle oscillatory motion ke kuch basic cheeze discuss kar lete hain before we finally solve this problem. Ki oscillatory motion guys hai kya? Ki there is a mean position. Agar main simple pendulum ka example leta hun, mean position or the equilibrium position. And uske about koi object oscillate kar raha hai, so this kind of a to and fro motion. Ki let's say main yahan pe hun aur maine is bob ko kuch velocity di. To ye bob upar jayega swing karta hua. और एक एक्सट्रीम पोजीशन पे जाएगा जहां पे अपनी सारी काइनेटिक एनर्जी लूज करके और सारी की सारी एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी. बट यहां पे फिर उसके ऊपर एक फोर्स लग रही है, ग्रेविटेशन फोर्स लग रही है जो उसको वापस खींच के लेके आ रही है. तो ये नीचे आएगा मेन पोजिशन पे. बट जब तक ये मेन पोजिशन पे नीचे आएगा, नीचे आते आते इसने फिर से कुछ काइनेटिक एनर्जी इकट्ठी कर ली होगी. तो ये दूसरी साइड पे मूव करेगा और दूसरी साइड पे मूव करेगा, फिर दूसरी साइड पे एक एक्सट्रीम पोजिशन अटेन करेगा, वहां पे आके फिर से रुकेगा, सारी काइनेटिक एनर्जी पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट होगी, फिर वापस से गिरना शुरू होगा एंड देन इट विल कम बैक टू द सेम स्टेट ऑफ मोशन. पोजीशन पे तो दो बार आ गया मेन पोजीशन पे, बट सेम स्टेट ऑफ मोशन की अगर मैं बात करूं, दैट इज सेम पोजीशन एंड सेम वेलोसिटी. तो दिस मोशन हियर जो ये पेंडुलम ने एग्जिबिट करी, दैट इज कॉल्ड द वन साइकिल ऑफ ऑसिलेशंस. एंड द टाइम टू कंप्लीट one cycle of oscillations that is called the time period of oscillations, or isko main capital T se denote karta hu. Agar yahi to and fro motion jo main yahan pe baat kar raha tha, isko agar main linearly imagine karna chahu, ki mere paas ek object tha yahan pe mean position pe ya equilibrium position pe, usko maine kuch velocity di right ki taraf, तो वो राइट को गया, उस पर एक फोर्स लग रही थी लेफ्ट जो उसको वापस मेन पोजीशन पे लेके आना चाह रही है. एंड फिर वो धीरे धीरे स्लो करता गया, उसकी वेलोसिटी जीरो हो गई एंड रीचेस अ पोजीशन जिसको मैं मार्क कर देता हूं एक्सट्रीम पोजीशन से, एंड इसको मैं कुछ नाम देता हूं प्लस ई. फिर ये वापस ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करना शुरू करेगा, इट विल अगेन रीच द मेन पोजीशन बट वेलोसिटी की डायरेक्शन उल्टी होगी. पहले राइट को जा रहा था जब हमने लॉन्च करा था, अब ये लेफ्ट को जा रहा है, लेफ्ट को जाएगा, फिर दूसरी साइड पे जाके एक पॉइंट पे आके रुक रहा है. तो ये भी एक एक्सट्रीम पोजीशन है गाइस, बट इसको मैं अलग करने के लिए पुरानी एक्सट्रीम से इसको मैं नेगेटिव एक्सट्रीम बोलता हूँ और माइनस ई से रिप्रेजेंट करता हूँ. एंड देन माइनस ई से वापस आएगा मेन पोजिशन पे एंड दिस विल कॉन्स्टिट्यूट अ वन साइकिल ऑफ मोशन. इज दिस क्लियर गाइस? ऑलराइट. तो यहाँ पे अगर मुझे ये डिस्टेंस पता है कि मेन पोजीशन से एक्सट्रीम पोजीशन का डिस्टेंस क्या है, तो आई स्टार्ट कॉलिंग दैट द एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशंस एंड आई यूज ए टू रिप्रेजेंट एम्पलीट्यूड. तो एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशन क्या हुआ? मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ऑफ द पार्टिकल फ्रॉम द मेन पोजीशन. ऑलराइट. तो अगर हमें ये पता है तो हमें एम्पलीट्यूड ऑफ ऑसिलेशंस भी पता है. एंड लास्ट थिंग दैट आई कैन टॉक अबाउट इज कि यहाँ पे स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम के एनालॉजी लेके आई कैन इलस्ट्रेट वन फैक्ट कि कोई भी पार्टिकल अगर ऑसिलेटरी मोशन कर रहा है तो उसको एक फोर्स चाहिए जो हमेशा उसको मीन पोजीशन पे वापस लेके आएगी. सो इट इज ऑलवेज डायरेक्टेड टुवर्ड्स द मीन पोजीशन एंड दैट फोर्स इज कॉल्ड रिस्टोरिंग फोर्स. अगर स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम देखते हैं तो अभी मेरा जो ब्लॉक था वो इक्विलिब्रियम पोजीशन पे था, स्प्रिंग अनस्ट्रेच था, फिर मैं इसको खींच के पकड़ के ब्लॉक को राइट को ले जाता हूँ. तो जब मैं इसको राइट को ले जाऊंगा तो इसके ऊपर फोर्स लगेगी लेफ्ट को जो इसको वापस मीन पोजिशन पे लेके आएगी, और यही वो फोर्स है जो इस ऑब्जेक्ट को ऑसिलेशंस करा रही है कि अगर ये स्प्रिंग कंप्रेस हो जाएगा तो इसको वापस फिर राइट को फोर्स लगेगी मेन पोजीशन की तरफ, अगर स्प्रिंग इलोंगेट हो जाएगा लेफ्ट की तरफ फोर्स लगेगी अगेन टुवर्ड्स द मेन पोजीशन. सो फॉर ऑसिलेशंस रिस्टोरिंग फोर्स इज इंपॉर्टेंट. रिस्टोरिंग फोर्स इज इंपॉर्टेंट.
because this restoring force is basically making the particle execute oscillatory motion. All right. फिर हमें time period पता लग गया, amplitude पता लग गया और restoring force का idea लग गया. तो मैं दो तीन चीजें और यहाँ पे define कर सकता हूँ कि omega, which is the angular frequency of oscillation, that is defined as 2 pi by the time period. And this is not angular velocity, guys. This is a new physical quantity, which is angular frequency directly related to the time period. And then we can also talk about nu or f, which is the frequency basically. And that is 1 by time period. All right. So, ye sari cheeze hai mein oscillatory motion ke bare mein. Ye basic quantities pata honi chahiye. So, coming back to the question. So a particle is performing SHM, a particle is performing oscillations, x is equal to 2k above. So हमें पता लग गया कि जो हमारा particle है, उसकी जो main position है, वो x is equal to 2 meters है. The maximum x coordinate of the particle is x is equal to 6 meters. So जो उसकी positive extreme position है, that is x is equal to 6 meters. और ये जो distance जाएगा 2 और 6 के बीच में, that will be then called the amplitude of oscillations. All right. तो अगर ये राइट को 4 मीटर से गया है तो अगेन फिर लेफ्ट को भी 4 मीटर से जाएगा ये एंड मेन पोजीशन से लेफ्ट को भी उतना ही डिस्टेंस ये कवर करेगा 4 मीटर का एंड फिर इसका जो मिनिमम एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा गाइस जो नेगेटिव एक्सट्रीम वाली पोजीशन है दैट विल बी इक्वल टू एक्स इज इक्वल टू 2 माइनस 4 व्हिच इज माइनस 2 सो द मिनिमम एक्स कोऑर्डिनेट is equal to minus 2 meters and also it was given ki x is equal to 2 meters se 6 meter pe jane mein jo time lag raha hai that is 2 seconds what is the time period so guys humne dekha tha ki one cycle of oscillations kya thi yahan se yahan jana fir wapas mean pe aana fir mean se negative extreme pe jana aur fir wapas mean pe aana to ye puri ek cycle thi oscillation ki पर हमें सिर्फ इतने पार्ट का टाइम दिया है सिर्फ यहां से मीन से पॉजिटिव एक्सट्रीम जाने का तो आई होप यू कैन इमेजिन कि ऐसे चार पार्ट्स में ये पूरी साइकिल बनी हुई है राइट वन दिस इज द सेकंड पार्ट यहां पे दिस इज द थर्ड पार्ट एंड दिस इज द फोर्थ पार्ट एंड सबका टाइम इक्वल है तो यहां पे मैं बोल सकता हूं कि द टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशंस टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन is equal to 4 into 2 which is equal to 8 seconds 8 seconds agar time period aa gaya to fir main angular frequency bhi bata sakta hu ki omega which is the angular frequency which is 2 pi by t is equal to 2 pi by 8 and that is pi by 4 and the units will be radian per second all right so this is these are the quantities that we talk about when we are talking about oscillating motion moving on to the next question Now we are going to talk about a particle which is executing SHM. At t is equal to 0, a particle executing SHM along the x-axis with mean position as the origin and angular frequency as 5 radians per second is located at x is equal to root 3 a by 2 and moving towards the negative x-axis where a is the amplitude of oscillations. Find the equation of SHM for the particle. Guys, before we solve this problem, इसके अंदर हमें position दे रखी है कुछ उस पे हमें बता रखा है कि negative x-axis की तरफ move कर रहा है, angular frequency दे रखी है, amplitude a दे रखा है तो we want to find out, we want to write down the equation of SHM. So let's first discuss the basics. कि हम कब बोलते हैं कि कोई particle SHM? बोला यहाँ oscillatory motion means कि there is a resolving force. But when that resolving force becomes directly proportional to the displacement from the mean position, then we say that the particle is executing SHM. And the best case scenario is, agar mujhe yahan pe explain karna ho, so that is my spring block system. Yahan pe mere paas ek block tha, aur ye uski main position hai at x is equal to 0. Aur fir maine isko right ko push kara by some distance x. राइट को जब मैंने पुल करा तो ये ब्लॉक अब फाइनली यहां पे आ गया है और ये जब ब्लॉक यहां पे आ गया तो इसके ऊपर एक फोर्स लगेगी स्प्रिंग की फोर्स लगेगी और जो वो फोर्स होगी स्प्रिंग की
बोल सकता हूँ दैट विल बी इक्वल टू के एक्स इन मैग्नेट्यूड, अगर स्प्रिंग का स्प्रिंग कॉन्स्टेंट के है एंड क्योंकि लेफ्ट को फोर्स लग रही है तो मैं राइट क्योंकि राइट की डायरेक्शन मैंने पॉजिटिव लिया था, सो एफ इज इक्वल टू माइनस के एक्स आ जाएगा. सो व्हेनेवर फोर्स इज अ फंक्शन विच इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिस्प्लेसमेंट, देन यू कैन से द ब्लॉक इज गोइंग टू एग्जीक्यूट, ब्लॉक इज एग्जीक्यूटिंग सिंपल हार्मोनिक मोशन. तो लेट्स फर्दर सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन. कि अगर मुझे पता है कि एफ इज इक्वल टू माइनस के एक्स तो मैं उसको लिख सकता हूँ मास इनटू एक्सेलरेशन इज माइनस के एक्स और मास इनटू डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर व्हिच इज द डबल डेरिवेटिव ऑफ पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू टाइम इज इक्वल टू माइनस के एक्स. एंड फिर मेरे पास थोड़ा सा सारी टर्म्स को राइट हैंड साइड पे लेके आने पे हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी कि डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर इज इक्वल टू माइनस के बाई एम इनटू एक्स. And this is a differential equation in x and t. X is the position, t is the time. और इस differential equation का जो solution आता है guys, वो straight away मैंने यहाँ पे लिख दिया है. That is x is equal to a sine of omega t plus phi naught, where a is the amplitude, omega is the angular frequency which is 2 pi by the time period, and phi naught is called the initial period. और जो sine के अंदर पूरी जो quantity है omega t plus phi naught, उस पूरी चीज को हम phase angle बोलते हैं. तो फेज एंगल हमें बता देता है कि किसी भी इंस्टेंट पे पार्टिकल, अगर हमें फेज एंगल पता है तो उसकी वेलोसिटी और पोजीशन बता सकते हैं, और अगर हमें इनिशियल फेज एंगल पता है तो हम पार्टिकल की एट टी इज इक्वल टू जीरो स्टार्टिंग ऑफ द मोशन पे पोजीशन और वेलोसिटी बता सकते हैं. ऑलराइट, और फिर अगर मेरे पास वेलोसिटी सॉरी पोजीशन एज अ फंक्शन ऑफ टाइम अगर दे रखा है तो फिर मैं वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम डेरिवेटिव लेके निकाल सकता हूँ विद रिस्पेक्ट टू टाइम पोजीशन का, और वो आ जाएगा ए ओमेगा. And यहाँ पे मैं करेक्शन कर देता हूँ, इज नॉट साइन ओमेगा टी प्लस, साइन को डिफरेंशिएट करूंगा तो कॉस ओमेगा टी आ जाएगा. एंड फिर मैं उसको एक और बार डिफरेंशिएट करूंगा तो एक्सेलरेशन विल कम आउट टू बी इक्वल टू डीवी बाई डी टी माइनस ए ओमेगा स्क्वायर साइन ऑफ ओमेगा टी प्लस फाइ नॉट. ऑलराइट, एंड ये तीन फंक्शन हमें पता होना चाहिए. एंड आई होप यहाँ पे ये थोड़ा सा ये भी देख सकते हैं कि ए और साइन ऑफ ओमेगा टी प्लस फाइ नॉट को कंबाइन कर देंगे तो दिस विल बिकम माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स. और अगर मैं इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर करता हूं तो मेरे पास एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी आ जाएगी दैट इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ ए बाय. तो दैट इज हाउ वी फाइंड द टाइम पीरियड एक्चुअली. कि अगर मेरे पास ये इक्वेशन, अगर मैं ये डिफरेंशियल इक्वेशन बना पाता हूं या एक्सेलरेशन और पोजीशन का एक इक्वेशन बना पाता हूं तो देन आई कैन इजीली फाइंड द एंगुलर फ्रीक्वेंसी, बट वी विल सी दैट लेटर ऑन. ऑलराइट, मूविंग ऑन, कमिंग बैक टू द प्रॉब्लम एट हैंड. At t is equal to 0, the particle is executing SHM and it is executing SHM along the x-axis with mean position as the origin. So, x is equal to 0, meri mean position hai. And at t is equal to 0, the particle is located at not the origin but plus root 3 by 2a. Right? So, ye uski position hai initially. And angular, iska jo amplitude hai, wo a hai. तो मतलब ये इसकी एक्सट्रीम पोजीशन नहीं है. एक्सट्रीम पोजीशन इज बेसिकली एक्स इज इक्वल टू, तो वो मेन और एक्सट्रीम पोजीशन के बीच में है एट टी इज इक्वल टू जीरो. ऑलराइट, एंड हमें एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस दे रखा है 5 radians per second. तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर कोई पार्टिकल एस एच एम एग्जीक्यूट कर रहा है ए एम्पलीट्यूड की, एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा है, तो मैं बोल सकता हूँ कि इक्वेशन ऑफ द पोजीशन विद रिस्पेक्ट टू टाइम will be x is equal to a sine of omega t plus phi naught. Now, मुझे a दे रखा है, omega 5 दे रखा है, phi naught की value निकालनी है, the only unknown in this equation. So, मैं पहले ही जो मुझे given condition है, वो put करके देखता हूँ यहाँ पे, कि at t is equal to 0, x is equal to a sine of phi naught, and that is equal to plus root 3 a by. तो ए और ए कैंसिल आउट हो जाएगा गाइस, और मेरे पास इवेंचुअली यहाँ पे आ जाएगा कि साइन ऑफ फाइ नॉट, दिस इंप्लाइज साइन ऑफ फाइ नॉट इज इक्वल टू प्लस रूट 3 बाय टू. नाउ काफी लोगों को लग रहा होगा कि फाइ नॉट की वैल्यू आ गई है, बट नहीं आई गाइस. साइन ऑफ फाइ नॉट इज प्लस रूट 3 बाय टू, और साइन दो कोऑर्डिनेट्स में पॉजिटिव होता है फर्स्ट और सेकंड में. तो मेरे पास दो वैल्यूज ऑफ फाइ नॉट आएंगी. फाइ नॉट की क्या क्या वैल्यूज आएंगी? फाइ नॉट विल आइदर बी पाई बाय 3 व्हिच इज 60 डिग्रीज, or pi minus pi by 3, which is 120 degrees, or 2 pi by 3 radians. All right. So, now I have to narrow down that phi naught's actual value is pi by 3 or
2 पाई बाई 3 है, और वहां पे मुझे क्या हेल्प करेगी कि एट दिस पोजीशन एट इज इक्वल टू 0 द पार्टिकल वाज एट दिस पोजीशन एंड मूविंग टुवर्ड्स द नेगेटिव एक्स एक्सिस। तो अगर मैं यहां पे वेलोसिटी का भी थोड़ा यूज करता हूं कि वेलोसिटी इज इक्वल टू ए ओमेगा कॉस ऑफ ओमेगा टी प्लस फाई नॉट, अगर मेरा पोजीशन का फंक्शन ये था तो मैं यहां पे बोल सकता हूं कि वेलोसिटी एट टी इज इक्वल टू 0 is a omega cos of phi naught. All right. And phi naught ke mere paas do values hain. To dal ke dekhte hain yahan pe ki for phi naught equal to pi by 3, v is equal to a omega cos of pi by 3 kitna hota hai guys? Cos of 1 cos of 60 is 1 by 2. So this becomes plus a omega by 2. And for phi naught equal to 2 pi by 3, jo velocity aa jayegi, that will be equal to a omega. But cos second quadrant में negative होता है, तो cos of 120 is minus 1 by 2, so that will be minus a omega by 2, और हमें दे रखा था velocity is negative, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही option के corresponding velocity negative आ रही है, which is this one, so phi naught की value मेरे पास finally आ गई है 2 pi by 3, and this is not the answer. और finally मैं अपना position as a function of time लिख सकता हूँ कि position is equal to a, which is the amplitude given, sine of omega की value दे रखी थी 5t. Plus the initial phase angle as 2 pi by 3. I hope this is clear. So let's move on to the next question, guys. Okay. It is given to us a particle performs simple harmonic motion with amplitude A. Its speed is tripled at the instant when it is at a distance of 2a by 3. From the equilibrium position, the new amplitude of motion is. So, guys, यहाँ पे simple सी बात हमें क्या दे रखी है? अगर मैं इसको diagrammatically imagine करने की कोशिश करता हूँ, कि particle ऐसे चल रहा था, x is equal to 0 मान लेते हैं हम, mean position है, और यहाँ पे x is equal to plus a मेरी positive extreme position है, और जब मेरा particle 2a by 3 पे था, यहाँ पे कहीं पे था, let's say इसकी speed कुछ थी v. At x is equal to 2a by 3. तो उस स्पीड को हमने ट्रिपल कर दिया, तो पहले तो ये डिटरमाइन कर लेते ना कि इनिशियली स्पीड कितनी थी जिसको हमने ट्रिपल करा. तो यहां पे मैं बेसिकली ये कुछ नहीं यूज कर सकता हूं, मेरे पास वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम था और पोजीशन एज अ फंक्शन ऑफ टाइम था. टाइम को एलिमिनेट करके हमारे पास वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ पोजीशन आ जाता है, दैट इज ओमेगा अंडर रूट ऑफ a square minus x square. So we can use this. So at x is equal to 2a by 3, my velocity of the particle is point ko bhi kuch naam dete hain. Let's call this point P. Alright. Sorry guys, yahan pe I hope now it is visible. Alright. The particle ki mean position is x is equal to 0. Extreme position is x is equal to plus a. And jo particle 2a by 3 पे था उसको मैंने कुछ point P बोल दिया है, यहाँ पे you can see that, और एक 2a by 3 बोल दिया है, sorry उस 2a by 3 वाले point को मैंने P बोल दिया है, and इस point पे मैं इसकी velocity vp निकालना चाहता हूँ, तो vp कैसे आएगा? तो at x is equal to 2a by 3, vp is equal to omega times under root of a square minus 2a by 3 का whole square, which is 4a square by 9. And यहाँ पे जब मैं solve करूँगा तो कैसे आ जाएगा root 5 a omega by 3. So this was the velocity. This was the velocity of the particle when it was at 2a by 3. अब हमने क्या करा? इसकी speed double कर दी. स्पीड डबल कर दी तो हमने इसकी ओवरऑल एनर्जी भी बढ़ा दी होगी, सॉरी स्पीड ट्रिपल कर दी तो ओवरऑल एनर्जी बढ़ा दी होगी, तो एम्पलीट्यूड चेंज हो जाएगा, मीन पोजीशन विल रिमेन सेम क्योंकि फोर्स नहीं चेंज करी है, सिर्फ स्पीड इसकी इंक्रीज करी है, तो मीन पोजीशन विल स्टिल रिमेन x इज इक्वल टू 0, द ओनली थिंग विल चेंज इज द एम्पलीट्यूड, द एक्सट्रीम पोजीशन. सो vp डैश इज 3 टाइम्स vp व्हिच इज इक्वल टू रूट 5 a ओमेगा, एंड लेट्स अज्यूम that the new amplitude of oscillations
is A dash. Right. A dash is the new amplitude of oscillation. So now I can write down this. एक बार फिर से diagrammatic view देखते हैं कि देखो हुआ क्या है कि particle की main position वही है. Particle अभी भी उस instant पे 2a by 3 पे, although उसकी speed increase कर दिया, but it is still at 2a by 3. But the only thing that has changed is कि उसकी जो extreme position है, that is now x is equal to a dash, not a. Alright. तो अब मैं क्योंकि अभी भी पार्टिकल SHM तो कर ही रहा है, तो इसके लिए मैं लिख सकता हूँ कि इसकी जो नई वेलोसिटी है vp dash, that has to be equal to omega. Angular frequency will remain same क्योंकि dynamics वाला कोई part change हुआ है, force is still the same, alright, mass is still the same. तो यहाँ पे vp dash is equal to under root of a dash का square minus उसकी जो अभी current position है उसका square, current position is still 2a by 3. That is 4a square by 9 आता है. और VP dash की value वैसे हमें पता है पुरानी speed की 3 times थी. That is equal to root 5a omega. So we can square both sides. पहले omega cancel out कर देते हैं and then we can square both sides. And on squaring both sides what we get is कि a dash का square minus 4a square by 9 is equal to 5a square. And यहाँ पे मैं जब इसको right hand side पे लेके चला जाऊँगा that will be 5 plus 4 by 9 a square. 5 into 9 is 45. 45 plus 4 is 49, which will become 49 by 9 a square. And I hope you can see guys ki jo a dash, jo main square root le lunga to a dash ki value jo mere paas aa jayegi, that will be 7 by 3. And that will be our final answer. So I hope this makes sense guys. All right. So let's move on. Okay. So the next question we have is, a particle is executing SHM of amplitude A along the x-axis about the mean position x is equal to 0. When its potential energy equals kinetic energy, the position of the particle will be. So now we want to do energy analysis. We want to know energy functions about energy. Then we will solve this question. So let's briefly discuss the energy analysis, guys. So guys, I hope सबको पता है कि kinetic energy of a particle is half mv square. और हम velocity का function already निकाल चुके थे, तो मैंने वहाँ पे बस substitute कर दिया. मेरे पास kinetic energy as a function of time आ गया है half m a square omega square cos square omega t plus phi naught. That is my kinetic energy as a function of time. And then kinetic energy as a function of position भी आ जाएगा क्योंकि मैंने velocity as a function of position भी निकाल लिया था. And this is a very handy function. यहाँ पे ये मेरे पास आ जाएगा half k a square minus x square. Alright. And फिर मेरे पास potential energy निकालने का क्या तरीका है कि f is equal to minus du by dx. तो वहाँ पे फिर मैं u को लिख सकता हूँ, that is equal to minus integral f dx. And फिर मेरे पास इसको integrate करके जो expression आ जाता है, that is u is equal to half k x square plus c. हम c को neglect कर देते हैं and हमारे पास आ जाता है potential energy expression is half k x square. Alright. तो मेरे पास kinetic energy थी half k a square minus x square और मेरे पास potential energy आ गई है half k x square. तो इन दोनों का sum क्या हो जाएगा guys? Total mechanical energy and total mechanical energy is half k a square. Alright. And that is constant. That is not depending upon position. That is independent of x. So we can say the total energy remains constant as the particle executes SHM. And यहाँ पे guys एक दो बातें हम और कर सकते हैं कि अगर मैं देखना चाहता हूं कि cos of omega t इस function का time period t है, तो cos square omega t जब मैं square कर देता हूं इसका, तो इसकी frequency double हो जाती है और time period half हो जाता है. Alright. तो हमारा अगर particle का time period t है, तो kinetic energy और potential energy functions के जो time के साथ variation है, उनका time period t by 2 हो जाता है, उनकी angular frequency double हो जाती है, 2 omega हो जाती है. So you can remember this as a rough fact. Alright, so moving on, coming back to the question. So the particle is executing simple harmonic motion of amplitude A about x is equal to 0 when its potential energy becomes equal to kinetic energy, the position of the particle is. So this is a very simple question guys, that potential energy ka function hume pata hai, that is half kx square, and hume pata hai kinetic energy ka function is half k a square minus x square. और इन दोनों को अगर मैं इक्वेट कर दूंगा कि पोटेंशियल एनर्जी इज इक्वल टू काइनेटिक एनर्जी कर देते हैं यहाँ पे, तो दैट जस्ट गिव्स मी हाफ के एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू हाफ के
ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, एंड यहाँ पे गाइस हाफ के दोनों साइड से कैंसिल आउट हो जाएगा, यू विल गेट 2x square is equal to a square and x will come out to be equal to a by root 2. So at this position, although answer should be plus minus, but our options will be plus a by root 2, so we will select that. All right, take it. So this is the answer. Moving on. Now let's read the next question. A cylindrical block of wood, density 650 kg per meter cube, of base area 30 centimeter square and height 54 centimeter, floats in a liquid of density 900 kg per meter cube. The block is depressed slightly and then released. The time period of resulting oscillations of the block would be equal to the simple pendulum of length. And हमें इनमें से कोई option select करना है. So before we solve that, guys, again let's go through the conceptual part. This is the entire thing. This is the main part. How to do the analysis of an object executing a system. So we have some steps. If we steps follow kar lenge har baar, to hum hamesha hi answer nikal payenge. So first of all, draw the FBD of the object in its equilibrium position. Ki jo bhi uski equilibrium position hai, uska pehle FBD draw karo. All right. Ki kya kya forces lag rahe hain. You should have the idea of all the forces acting on the object. All right. Then, jab tumhe idea lag chuka hai ki, for example, ye spring block system hai, mujhe pata hai ki agar spring pehle नेचुरल लेंथ पोजिशन ये थी और वहां से कुछ डेल्टा नीचे आ चुका है, तो मैं बोल सकता हूँ कि k into delta is equal to, जो इसकी नीचे को वेट लग रही होगी गाइस, mg. So k into delta is mg. तो मुझे ये इक्विलिब्रियम पोजिशन पे इसकी कंडीशन पता लगी है. फिर मैंने क्या करा, इसकी जो मेन पोजिशन थी उससे x डिस्टेंस नीचे खींच दिया. सो द नेक्स्ट स्टेप इज टू डिस्प्लेस द ऑब्जेक्ट बाय अ स्मॉल अमाउंट फ्रॉम द मेन पोजिशन. फिर जब मैंने डिस्प्लेस करा है, अब मैं इसका फिर से एफबीडी बनाऊंगा कि अब मुझे पता है कि इसके ऊपर जो स्प्रिंग फोर्स लग रही होगी, देखो नेचुरल लेंथ पोजीशन से ये पहले तो डेल्टा नीचे था ही और एक्स और नीचे कर दिया तुमने, तो ये जो ब्लॉक है इसके ऊपर एक ऊपर को फोर्स लग रही होगी के टाइम्स एक्स प्लस डेल्टा और नीचे को एमजी लग रही होगी. एंड गाइस आई होप यू कैन रियलाइज कि के टाइम्स डेल्टा एमजी के बराबर था, तो के टाइम्स एक्स प्लस डेल्टा एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ स्प्रिंग फोर्स आई है, तो यहाँ पर रिस्टोरिंग फोर्स है. मैंने नीचे वो खींचा था और अब फोर्स आ गई जो इसको वापस ऊपर को मीन पोजीशन पे लेके आना चाहिए. सो देयर इज अ रिस्टोरिंग फोर्स हियर, एंड जो यहाँ पे जो रिस्टोरिंग फोर्स लग रही है इसके ऊपर उसका जो मैग्नीट्यूड आ जाएगा, दैट विल बी के एक्स प्लस डेल्टा माइनस एम जी, और के डेल्टा और एम जी बराबर थे, तो एफ रिस्टोरिंग की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे, दैट विल बी जस्ट इक्वल टू के टाइम्स एक्स. तो मेरे पास फिर से आ गया कि एफ रिस्टोरिंग इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द डिस्प्लेसमेंट जो हमने करी थी, रिस्टोरिंग फोर्स ही. तो मैं बोल सकता हूँ ये ऑब्जेक्ट SHM कर रहा है, और फिर जब SHM कर रहा है तो फिर से मैं इसको थोड़ा सा न्यूटन सेकंड लॉ लगा के यहाँ पे थोड़ा सा एक्सेलरेशन और पोजीशन को रिलेट कर सकता हूँ कि MA is equal to KX and then A is equal to K by MX. एंड हमें याद होना चाहिए कि इसका सोल्यूशन हमें पता है, ये SHM कर रहा है विद एंगुलर फ्रीक्वेंसी अंडर रूट ऑफ K by M. एंड अगर हमें एंगुलर फ्रीक्वेंसी पता है तो हमें टाइम पीरियड पता है 2 पाई अंडर रूट ऑफ M by M. तो गाइस ये स्टेप करते ही हम कोई भी क्वेश्चन ऑफ SHM होगा उसके अंदर टाइम पीरियड इजीली डिटरमाइन कर पाएंगे. सो लेट्स डू दैट. सो इन आवर क्वेश्चन इट इज गिवन टू अस, देयर इज अ सिलिंड्रिकल ब्लॉक ऑफ वुड और वो पानी के अंदर या किसी लिक्विड के अंदर. सो लेट मी ड्रॉ द बकेट. बकेट के अंदर देयर इज अ लिक्विड एंड देयर वी हैव द ब्लॉक आल्सो. और ब्लॉक की हाइट अपने को दे रखी है ए एंड एच आर दी बेसिकली क्रॉस सेक्शन एरिया एंड दी हाइट, एंड इसकी खुद की डेंसिटी बोल देते हैं डी ए ब्लॉक की, और लिक्विड की डेंसिटी बोल देते हैं रो. ऑलराइट, तो पहले तो ये इक्विलिब्रियम है, फ्लोट कर रहा है, तो मैं इसके लिए बोल सकता हूँ लॉ ऑफ फ्लोटेशन लगा के, क्योंकि ये फ्लोट कर रहा है तो बॉयंट फोर्स एक्टिंग ऑन द ऑब्जेक्ट शुड बी इक्वल टू इट्स वेट. एंड बॉयंट फोर्स कितना होता है गाइस, अकॉर्डिंग टू आर्किमिडीज प्रिंसिपल, weight of the liquid displaced, so rho into, let's imagine कि इसकी कुछ L length पानी के अंदर है, और एक L length पानी के अंदर है, तो rho into volume जो पानी के अंदर हो गया, फिर L into A हो गया, into G, this is the weight of the liquid displaced, which is equal to the point force, and that is equal to H. All right, तो हमें थोड़ा सा idea लग गया है कि what is happening when the object is in equilibrium. Now मेरा next step क्या है guys, कि अब मैं इसको थोड़ा सा नीचे को दबा देता हूँ, x amount. तो ये पानी के अंदर x अमाउंट एक्स्ट्रा आ जाएगा.
अब x अमाउंट एक्स्ट्रा पानी के अंदर आ गए तो गाइस कैन यू इमेजिन दिस थिंग कि फिर बॉइंट फोर्स बढ़ गई है, क्योंकि अगर हमने एक्स्ट्रा दबा दिया है तो पानी ज्यादा डिस्प्लेस हो गया, पानी ज्यादा डिस्प्लेस हो गया है तो मतलब बॉइंट फोर्स ज्यादा लग गया, बट वेट चेंज नहीं हुआ, तो दैट मींस देयर इज अ रिस्टोरिंग फोर्स, क्योंकि डाउनवर्ड फोर्स उतनी है बट अब एक एक्स्ट्रा अपवर्ड फोर्स आ गई जिसको मीन पोजिशन पर वापस लेके आना चाह रही है, तो हो सकता हूँ कि जो रिस्टोरिंग फोर्स होगी यहाँ पे दैट विल बी द न्यू बॉइंट फोर्स माइनस वेट, एंड जो न्यू बॉइंट फोर्स होगी आई होप गाइस पुराने एक्सप्रेशन से क्लियर है, दैट इज रो, let me just utilize this space here, that is equal to rho, and ab jo length emerge hai pehle l thi aur l ke baad x aur kar diya to l plus x times the cross section area, this is the mass of the liquid space into g minus mg, and guys agar hame yaad hai agar main isko thoda sa alag alag karke likh leta hu so this will become rho l a by g rho x a into g minus mg, aur fir ye wali terms cancel out ho jayengi because of the equilibrium analysis, and you will have the F restoring is equal to, sorry yahan pe plus aayega guys, F restoring is equal to rho x ya fir rho ag into x, and that is equal to mass into acceleration, so acceleration is rho ag by mx, और यहां से फिर मेरे पास एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन आ जाएगा गाइस, दैट इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ रो ए जी बाय एक्स, एंड टाइम पीरियड आ जाएगा मेरे पास 2 पाई अंडर रूट ऑफ सॉरी नॉट एक्स गाइस माय बैड एम, एंड जो टाइम पीरियड आ जाएगा दैट विल बी 2 पाई under root of m by rho ag, all right, and ab hame isko ek time period of pendulum se equate karna hai, hame jo question pucha gaya hai ki the time period of the resulting oscillations of the block would be equal to that of a simple pendulum of length, to hame wo wala pendulum nikal matlab wo wala pendulum dhoondna hai aur uski length dhoondni hai specifically jiska time period iske barabar hoga, to agar koi length l wala pendulum hai jiska time period iske barabar hai बोल सकते हैं कि दैट इज 2 पाई अंडर रूट ऑफ एल बाय जी, दैट इज द टाइम पीरियड ऑफ अ सिंपल पेंडुलम व्हिच वी आर गोइंग टू डिराइव आल्सो टुडे, तो यहां पे कंपेयर कर सकता हूं ना गाइस, तो मेरे पास यहां से क्या आ जाएगा कि दिस विल गिव मी एल इज इक्वल टू द लेंथ ऑफ द पेंडुलम इज एल इज इक्वल टू एम बाय रो ए, एंड मास जो है गाइस इसका दैट इज डेंसिटी टाइम्स द वॉल्यूम व्हिच इज सॉरी मास इज डेंसिटी टाइम्स द वॉल्यूम, तो वॉल्यूम कितनी है ए इनटू इसकी पूरी हाइट एच डिवाइडेड बाय रो ए, ए और ए कैंसिल आउट हो जाएगा और लेंथ ऑफ द पेंडुलम आ जाएगी दैट विल बी इक्वल टू डी इनटू एच बाय रो, डी इनटू एच बाय रो, डी की वैल्यू हमें दे रखी है 650, एच की वैल्यू हमें दे रखी है 54 सेंटीमीटर, एंड रो की वैल्यू हमें दे रखी है 900, तो गाइस 54 by 9 will become 6, 6 into 65 will become 390, so I hope you can imagine कि हमारा eventual answer होने वाला है 39 centimeters, alright, 39 centimeter आ जाएगा जब मैं इसको solve कर लूँगा, तो C option is the correct one, alright, so that is the answer, so I hope this is also clear guys, so let's move on, okay, the next question is a 1 kg block attached to a spring vibrates with a frequency of 1 hertz on a frictionless horizontal table. Two springs identical to the original spring are attached in parallel to an 8 kg block placed on the same table. So the frequency of vibrations of the 8 kg block is, so pehle ek spring tha, ek block tha, fir humne उसका हमें टाइम पीरियड दे रखा था या फ्रीक्वेंसी दे रखी थी, और फिर हमें वैसे ही दो स्प्रिंग एक और दूसरे ब्लॉक पे लगाते हैं तो हमें उसकी फ्रीक्वेंसी बतानी है, ओके, सो द कांसेप्ट व्हिच वी विल यूज टू सॉल्व दिस प्रॉब्लम इज बेसिकली कॉम्बिनेशन ऑफ स्प्रिंग्स को हम सीरीज और पैरेलल में अटैच कर सकते हैं, और उन पैरेलल और सीरीज वाले कॉम्बिनेशन को अगर मुझे एक ही सिंगल स्प्रिंग से रिप्रेजेंट करना है तो कैसे करूंगा, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स टॉक अबाउट द सीरीज कॉम्बिनेशन, यू हैव टू स्प्रिंग्स K1 एंड K2 एंड वो एक ब्लॉक ऑफ मास m से अटैच है,
तो इसको मैं एक सिंगल स्प्रिंग ऑफ स्प्रिंग कॉन्स्टेंट के इफेक्टिव से अगर रिप्लेस करना चाहता हूँ तो के इफेक्टिव की वैल्यू मुझे ये यूज करनी पड़ेगी, के वन के टू डिवाइड बाय के वन प्लस के टू, एंड फिर जो टाइम पीरियड आ जाएगा क्योंकि सिंगल स्प्रिंग वाला तो हमें केस पता ही है, तो टाइम पीरियड आ जाएगा 2 पाई अंडर रूट ऑफ एम बाय के इफेक्टिव। सिमिलरली अगर मेरे पास पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ स्प्रिंग्स है और उसको मैं एक सिंगल स्प्रिंग से रिप्लेस करना चाह रहा हूँ समथिंग लाइक दिस, तो जो मेरा के इफेक्टिव आ जाता है दैट इज सिंपली सम ऑफ द टू स्प्रिंग कॉन्स्टेंट्स, जो सिंगल स्प्रिंग का स्प्रिंग कॉन्स्टेंट आएगा दैट विल बी इक्वल टू द सम ऑफ द इंडिविजुअल स्प्रिंग कॉन्स्टेंट्स, एंड फिर से मैं टाइम पीरियड पुराने एक्सप्रेशन से लिख पाऊंगा which is 2 pi under root of m by k. All right. So let's go back and solve this problem now. 1 kg block attached to a spring vibrates with a frequency of 1 hertz. So yahan pe draw karke dekh lete hain guys. I have one spring and a 1 kg block and spring ka spring constant kuch k maan lete hain. To hume pata hai ki jo time period aayega that will be equal to 2 pi under root of m by k, which is 1 kg divided by k, and this is equal to 1 by frequency, or frequency ki value mein 1 hertz de rakhi hai. So I hope you can realize ki k divided by, sorry, under root of k divided by 2 pi under root of k divided by 2 pi is equal to 1. Although iski bahut zyada koi need nahi thi, but theek hai, I have written it like this. Moving on, fir mujhe de rakha hai ki aise hi humne do spring parallelly mein laga diye, dono ka spring constant k hai, aur yahan pe fir jo block lagaya hai uska mass bhi 8 kg kar diya. So guys, hame pata hai ki iski jo frequency ho jayegi f dash, that will be 1 by 2 pi under root of time period is 2 pi under root of m by k, तो यहाँ पे याद आएगा k effective by m which is 8, और यहाँ पे जो k effective की वैल्यू होगा क्योंकि दो स्प्रिंग पैरेलल में लगे हैं, k effective is 2k, k plus k parallel combination है, that is 1 by 2 pi into under root of 2k by 8 which is equal to 1 guys, square root के अंदर 1 by 4 आ जाएगा, जो बाहर निकल के 1 by 2 जाएगा, तो 1 by 2 under root of k divide by 2 pi, और अंडर रूट ऑफ k डिवाइड बाय 2 पाई वाज 1, तो मेरे पास जो न्यू फ्रीक्वेंसी आ गई है दैट इज हाफ हर्ट्ज, सो मेकिंग द बी ऑप्शन द करेक्ट, सो दिस इज द आंसर. आई होप दिस इज क्लियर गाइस. मूविंग ऑन, नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन दैट वी हैव टू सॉल्व इज हाउ टू फाइंड द टाइम पीरियड ऑफ अ सिंपल पेंडुलम. तो यहां पे जो सिंपल पेंडुलम है इट अंडरगोस सिंपल हार्मोनिक मोशन, अगर ये एंगल बहुत छोटा होता है, एंड हम इस टाइप की मोशन को, इस टाइप के सिस्टम को स्पेशली बोलते हैं एंगुलर एसएचएम, क्योंकि यहां पे एंगुलर डिस्प्लेसमेंट एसएचएम है. सो लेट्स गो थ्रू द बेसिक्स ऑफ एंगुलर एसएचएम एज वेल. सो एंगुलर एसएचएम, एंड आई कंसीडर दैट दिस टॉपिक इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी से आते हैं, बट ठीक है, लेट्स डू दैट. तो अगेन स्टेप्स टू एनालाइज आर ऑलमोस्ट द सेम, बस यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान रखना है कि जैसे अगर मैं इसको एक एग्जांपल लेके यहाँ पे ट्रीट करता हूँ, तो मेरे पास एक बॉब था स्ट्रिंग के साथ अटैच, दिस इज अ सिंपल पेंडुलम, मेन पोजिशन पे था, उसको मैं राइट को डिस्प्लेस करके ले गया हूँ. द फर्स्ट स्टेप इज डिस्प्लेस द ऑब्जेक्ट बाय अ स्मॉल एंगल थीटा, एंड फिर जब मैंने डिस्प्लेस कर दिया तो फिर इसके ऊपर क्योंकि एसएचएम कर रहा है इसके पास एक रिस्टोरिंग टॉर्क आता है, तो देन फाइंड द रिस्टोरिंग टॉर्क and express it in terms of theta. जैसे हमने पिछले केस में force निकाली थी और हमने उसको x से कुछ relate कर दिया था, displacement से relate करता है, f is equal to minus kx. तो similar सी situation हमें यहाँ करनी है कि torque restoring should become equal to some constant को मैंने c से represent कर दिया है, some constant times theta. और अगर ये आ जाएगा तो फिर मैं torque को instead of जैसे टॉर्क को जैसे फोर्स को जैसे मैंने मास इनटू एक्सेलरेशन लिखा था, वैसे ही टॉर्क को मैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया टाइम्स एंगुलर एक्सेलरेशन लिख सकता हूं. सो टॉर्क इज इक्वल टू आई अल्फा एंड दैट इज इक्वल टू सी थीटा, और फिर मैं यहां पे अल्फा को लिख सकता हूं डी टू थीटा बाई डी टी स्क्वायर इज इक्वल टू सी बाई आई थीटा. एंड गाइस अगर मैं इस इक्वेशन को कंपेयर करता हूं, दिस इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू द इक्वेशन जो हमने वहां पे पहले लिखी थी, विच इज डी टू एक्स बाई डी टी स्क्वायर इज इक्वल टू
के बाय एम एक्स, तो यहाँ पे सिमिलर है, बस एक्स की जगह थीटा हो गया, के बाय एम की जगह सी बाय ए हो गया। तो अपॉन कंपैरिजन मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पे जो ये ऑब्जेक्ट है वो ऑसिलेशंस परफॉर्म करेगा जिसकी एंगुलर फ्रीक्वेंसी विल बी इक्वल टू अंडर रूट ऑफ सी बाय ए। यहाँ पे हमारी ऑब्जर्वेशन ये थी, तो सिमिलरली हमारी ऑब्जर्वेशन इस केस में ये रहेगी कि एंगुलर फ्रीक्वेंसी इज अंडर रूट ऑफ सी बाय आई और टाइम पीरियड इज 2 पाई अंडर रूट ऑफ आई बाय सी। सो लेट्स कम बैक टू द क्वेश्चन एंड लेट्स अप्लाई दीज स्टेप्स टू फाइंड आउट दी सिंपल टाइम पीरियड ऑफ अ सिंपल पेंडुलम। तो मैंने क्या करा कि मेरे पास जो सिंपल पेंडुलम था इक्विलिब्रियम पोजीशन में, उसको मैं डिस्प्लेस करके राइट को कुछ थीटा एंगल पे ले गया एंड देन मैंने इसका एफबीडी बनाया। तो यहाँ पे एम जी फोर्स लग रही है और एक टेंशन फोर्स लग रही है अलॉन्ग द स्ट्रिंग एंड आई कैन क्लियरली सी कि देयर इज अ रिस्टोरिंग टॉर्क। जो एम जी का टॉर्क है क्योंकि मैं इसको काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन लेके गया हूँ और एम जी का टॉर्क आ रहा है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, वो टॉर्क भी मैं निकाल सकता हूँ कि कितना टॉर्क लग रहा है। यहाँ पे अगर मुझे देखता हूँ तो एम जी इंटू दी लेंथ ऑफ दी परपेंडिकुलर आर्म, ओ से एम जी वाली फोर्स का जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो देखना है। एंड आई होप वी कैन ऑल रियलाइज कि ये एक राइट एंगल ट्राइंगल है यहाँ पे गाइस, एंड इस राइट एंगल ट्राइंगल में हाइपोटेन्यूज इज दी स्ट्रिंग की लेंथ। तो I hope we all can see कि ये जो लेंथ आ जाएगी यहाँ पे that will be equal to L sin theta। और फिर मैं बोल सकता हूँ कि टॉर्क एक्सपीरियंस, अच्छा यहाँ पे मैं एक चीज और मेंशन कर देना चाह रहा हूँ कि L is the length of the square। और फिर मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ कि जो टॉर्क आ रहा है अबाउट O, एक ही फोर्स का आ रहा है वेट का क्योंकि टेंशन फोर्स तो ओ से ही पास कर रही है एंड दैट इज इक्वल टू एम जी इन टू एल साइन थीटा। सबसे अमेजिंग चीज क्या है यहाँ पे गाइस कि दिस इज नॉट एन एसएचएम, टॉर्क इज नॉट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थीटा, सो दिस इज नॉट एसएचएम। बट अगर मैं एंगल को छोटा कर देता हूँ तो वी नो दैट कि फॉर स्मॉल एंगल साइन थीटा इज इक्वल टू थीटा, सो इफ थीटा इज स्मॉल देन साइन थीटा इज अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू थीटा। सो मैं बोल सकता हूँ कि टॉर्क ऑफ एम जी अबाउट ओ इज इक्वल टू एम जी एल इन टू थीटा, ऑलमोस्ट इक्वल टू थीटा क्योंकि स्मॉल एंगल। और अब मैं बोल सकता हूँ कि एस एच एम है और फिर मैं बोल सकता हूँ कि यार इसका मोमेंट ऑफ इनर्जिया क्योंकि स्ट्रिंग मैंने मासलेस कंसीडर करी है यहाँ पे और मेरे पास बस एक पॉइंट मास है बॉब, उसका मास एम है और वो ओ से उसका डिस्टेंस इज एल। तो किसी भी पॉइंट मास का किसी रैंडम पॉइंट के अबाउट अगर डी डिस्टेंस से पे है वो क्या कहते हैं ऑब्जेक्ट उस पॉइंट से, तो उसका एम डी स्क्वायर हो जाता है मोमेंट ऑफ इनर्जिया पॉइंट ऑफ। तो यहाँ पे वो हो जाएगा एम और डिस्टेंस है एल, तो एम एल स्क्वायर इन टू अल्फा गिविंग मी अल्फा इज इक्वल टू एम, कैंसल आउट हो जाएगा और जी इन टू एल डिवाइड बाई एल स्क्वायर विल बिकम जी बाई एल इन टू थीटा। दिस इज अगेन इंडिकेटिंग कि नाउ इट इज एस एच एम। और फिर मैं बोल सकता हूँ कि एस एच एम की जो एंगुलर फ्रिक्वेंसी है दैट इज अंडर रूट ऑफ जी बाय एल एंड जो टाइम पीरियड है दैट इज टू बाई अंडर रूट ऑफ एल बाय जी, दैट इज माई आंसर। सो दिस इज हाउ वी फाइंड आउट दी time period of oscillations using the basic analysis, जो basic steps हैं वही follow करके। बस यहाँ पे linear displacement की जगह हम angular displacement देते हैं और यहाँ पे हम force की जगह torque में बात करते हैं और यहाँ पे mass की जगह moment of inertia हो जाता है और acceleration की जगह angular acceleration। एक और case करते हैं guys, let's try to reapply those steps to a case of physical pendulum. Physical pendulum is basically nothing but कि कोई भी एक random object उठाए, कोई पत्थर उठा लिया, उसको drill करा, उसको hinge कर दिया, hinge करके लटका दिया और अब वो लटका हुआ है, उसको हल्का सा displace करा और फिर वो oscillate करने लगेगा। जब वो oscillate कर रहा होगा तो उसका time period of oscillation है, that is what we have to find out, right? तो हमें दे रखा है यहाँ पे कि center of mass से hinge का जो distance है that is d, mass of the object is m and the moment of inertia of the object about it center of mass is i। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें चाहिए। तो अब मैं क्या करूंगा, इस मेरा जो पहला स्टेप है इसको मैं डिस्प्लेस कर दूंगा थोड़ा सा राइट को लेट से बाय सम एंगल थीटा एंड दिस थीटा इज स्मॉल है। तो मैं पूरा ऑब्जेक्ट नहीं ड्रॉ कर रहा हूँ बट आई होप यू कैन इमेजिन कि अगर ये पूरा ऑब्जेक्ट राइट को रोटेट करेगा तो ये जो लाइन है जो हिंज और सेंटर ऑफ मास को ज्वाइन कर रही है ये भी साथ में रोटेट हो जाएगी बाय दैट सेम एंगल
थीटा, यहाँ पे ये हिंज है और ये वाली जो लाइन है जो ब्लू वाली लाइन थी वो रोटेट होके यहाँ पे आ जाएगी एंड दिस विल बी द न्यू पोजिशन ऑफ सेंटर ऑफ मास. एंड हमें पता है कि किसी भी एक ऑब्जेक्ट के लिए जो उसकी ग्रेविटेशन फोर्स का इफेक्टिव पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन होता है दैट इज इट सेंटर ऑफ मास, तो ये mg आ जाएगा. एंड अगर ये एंगल थीटा आएगा इस और वो डिस्टेंस d था, तो जैसे हमने पिछले केस में करा था, ये जो डिस्टेंस आ जाएगा इसका mg फोर्स का फ्रॉम द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन o, दैट विल बी इक्वल टू d sin थीटा. और फिर से मैं बोल पाऊंगा कि टॉर्क अबाउट o इज mg d sin थीटा, which is almost equal to mgd theta if theta is small. तो हमारे पास फिर से आ गया कि हाँ टॉर्क इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू थीटा है एंड ये ऑब्जेक्ट अगर स्मॉल एंगल से हम डिस्प्लेस करेंगे तो SHM करेगा, बट अब टाइम पीरियड निकाल. तो मैं फिर से लिखूंगा कि जो टॉर्क है दैट इज आई अल्फा एंड दैट इज आई ओ इंटू अल्फा इज इक्वल टू एम जी डी. नाउ यू हैव टू लुक एट दिस, हमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस रैंडम शेप्ड ऑब्जेक्ट अबाउट हिंज पॉइंट निकालना है, हिंज पॉइंट के अबाउट इसका मोमेंट ऑफ फ्रिक्शन निकालना है और हमें जो मोमेंट ऑफ फ्रिक्शन दे रखा है वो सेंटर ऑफ मास का अबाउट है. तो कैन आई राइट दिस डाउन एज गाइस आई प्लस एम डी स्क्वायर, जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया सेंटर ऑफ मास के अबाउट दे रखा है. तो फिर मैंने क्या करा, पैरेलल एक्सिस थ्योरम कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट ओ इज मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट सेंटर ऑफ मास प्लस मास ऑफ द ऑब्जेक्ट टाइम्स द डिस्टेंस बिटवीन द टू एक्सिस का स्क्वायर. सो दैट इज आई प्लस एम डी स्क्वायर इंटू अल्फा. मेरे पास आ जाएगा अल्फा इज इक्वल टू एम जी डी डिवाइडेड बाय आई प्लस एम डी स्क्वायर इनटू थीटा एंड गिविंग मी अगेन ये इक्वेशन ऑफ SHM बन गई है. एंगुलर फ्रीक्वेंसी मेरे पास आ जाएगी अंडर रूट ऑफ एम जी डी डिवाइडेड बाय आई प्लस एम डी स्क्वायर एंड मेरे पास जो टाइम पीरियड आ जाएगा गाइस दैट विल बी इक्वल टू टू पाई अंडर रूट ऑफ आई प्लस एम डी स्क्वायर divided by mgt. That will be right. So I hope guys clear hai kaise analysis karna hai koi bhi object jo angular SHM. Let's do one more problem. So you have a hinged rod which is attached to a spring and ye pura setup ek horizontal plane mein lie kar raha hai. L is the length of the rod, m is the mass of the rod. Rod is a uniform rod, mass uspe uniformly distributed hai और स्प्रिंग कॉन्स्टेंट है स्केल. तो अगर हमें ये सारी चीजें देखे वी हैव टू फाइंड द टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशंस. कैसे होंगी हॉरिजॉन्टल प्लेन में तो बोलोगे भाई mg तो है नहीं बट स्प्रिंग है गाइस. यहाँ पे तो यहाँ पे स्प्रिंग है तो अगर मैं इसको थोड़ा सा राइट को थीटा एंगल से वो करता हूँ तो रॉड की जो न्यू ओरिएंटेशन हो जाएगी वो कुछ ऐसे हो जाएगी. ऑलराइट एंड फिर मैं बोल सकता हूँ अगर ये एंगल स्मॉल है तो गाइस ऐसा कुछ मान कर सकते हैं कि ये एंगल थीटा है, ये L है, ये लेंथ भी L है, तो ये जो राइट को मूव कर रहा है ये वाला एंड वो ऑलमोस्ट आर्क लेंथ के बराबर कर रहा है एंड दैट इज इक्वल टू L टाइम्स थीटा. और जितने डिस्टेंस से ये एंड मूव कर रहा है उतने ही डिस्टेंस से ये स्प्रिंग कंप्रेस हुआ. स्प्रिंग पहले नेचुरल लेंथ में था और फिर ये स्प्रिंग कंप्रेस हुआ है कितने अमाउंट से, एल थीटा अमाउंट से. तो जो स्प्रिंग है अगर मैं यहाँ पे रॉड के लिए एक बार फिर से एक और डायग्राम बनाता हूँ, ये मेरी रॉड है मेन पोजिशन से डिस्प्लेस्ड है तो इसके ऊपर जो फोर्स लग रही होगी स्प्रिंग की वजह से दैट विल बी के टाइम्स द चेंज इन लेंथ एंड दैट इज इक्वल टू एल के टाइम्स एल. एंड अगर मुझे इस फोर्स का टॉर्क देखना है अबाउट द हिंज पॉइंट तो बोल सकता हूँ कि ये डिस्टेंस अप्रोक्सीमेटली एल ही है क्योंकि एंगल छोटा था. तो बोल सकता हूँ कि इसका जो टॉर्क आ रहा है अबाउट हो तो टॉर्क अबाउट हो ऑफ द स्प्रिंग फोर्स is force times the perpendicular distance which is k into l theta into l and that should be equal to the moment of inertia of the rod about hinge point o times alpha. Or is rod ka moment of inertia about o point kitna hoga guys, ek uniform rod ka uske ek end ke about jo moment of inertia hota hai wo ml square by 3 hota hai. So that will become ml square by 3 into alpha. L square दोनों साइड कैंसिल आउट हो जाएगा एंड हमारे पास आ जाएगा अल्फा इज इक्वल टू 3k by m times theta एंड यहाँ पे कंपेयर करके हमारे पास आ जाएगा कि ओमेगा इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 3k by m एंड हमारा जो टाइम पीरियड आ जाएगा दैट विल बी इक्वल टू
let me write it below this. Time period is equal to 2 pi under root of m by. So hopefully guys, all this is clear. Okay, let's move on. Now this is a question that came in JEE Mains 2019. It is काफी लोग बोलेंगे कि इट इज अमंग द हार्डेस्ट क्वेश्चंस फ्रॉम एसएचएम जो आया है रीसेंट इयर्स में, बट अगर हम सिस्टमैटिकली करेंगे तो हम बहुत इजीली करते हैं. सो लेट्स रीड द क्वेश्चन कैरेक्टली फर्स्ट. ओके, टू मासेस एम एंड एम बाय टू आर कनेक्टेड एट द टू एंड्स ऑफ अ मासलेस रिजिड रॉड ऑफ लेंथ एल. द रॉड इज सस्पेंडेड बाय अ थिन वायर with a torsional constant k at the center of mass of the rod, mass system. So guys, हमें ये सेटअप दे रखा है, एक रॉड है लेंथ एल की एंड हमने बेसिकली उसके दो एंड्स पे मासेस लगा दिए एम बाय टू एंड एम, और फिर हमने उसको उस रॉड को सस्पेंड कर दिया यूजिंग अ स्प्रिंग, और स्प्रिंग इज बेसिकली लाइक अ टॉर्शनल स्प्रिंग, और टॉर्शनल स्प्रिंग का जो स्प्रिंग कॉन्स्टेंट दे रखा है वो k दे रखा है. ऑलराइट, एंड यहाँ पे इसको ऑल दो डायग्राम से लग रहा होगा मिड पॉइंट पे लगाया, बट मिड पॉइंट पे नहीं लगाया, इसके सेंट्रो मास पे लगाया. एंड गाइस ये चीज हमें याद होनी चाहिए कि अगर कोई मास है और उसका डबल मास लगा हुआ, जैसे m by 2 और उसका डबल मास इज m, तो जो सेंटर ऑफ मास की पोजिशन होती है दैट इज हेवियर मास से l by 3 एंड लाइटर मास से 2l by 3, दैट इज द पोजिशन ऑफ सेंटर. So you should be knowing this, right? I hope that is clear. ठीक है, तो ये हमें point of suspension भी पता लग गया रॉड पे कहाँ पे. All right. And because of the torsional constant k, a restoring torque tau is equal to k theta for angular displacement theta is possible due to the string. Now हमें scenario दे रखा है कि if the rod is rotated by theta naught, angle theta naught, and released, then the tension in it when it passes through the mean position is. So yahan pe guys there are multiple layers to this question. Pehle to hame de rakha hai ki ha ye rod mass system hai, uske center mass pe humne inch kar raha hai, pehle center mass nikala, fir hame de rakha hai ki jo string hai ye torsional spring ki tarah behave kar rahi hai, ye torque lagati hai k theta ke barabar, agar isko theta angle se twist karte hain, iska matlab ye nahi ki ye agar ye rod hai to isko aise aise karte hain, isko hum aise aise rotate kar rahe hain, horizontal plane mein hi twist kar rahe hain. To agar maine horizontal plane mein isko theta angle se twist kara तो टॉर्क लगाएगी k थीटा के बराबर, बट हमने कितने एंगल से इसको वो करा है रोटेट, थीटा नॉट से करा, थीटा नॉट से करा है. तो एक बार मैं टॉप व्यू देखता हूं इसका, ये टॉप व्यू, ये साइड व्यू था गाइस जो भी मैंने ड्रॉ कर रखा था, मैं टॉप व्यू ऊपर से देख रहे हैं बर्ड्स आई व्यू. तो बर्ड्स आई व्यू में पहले रॉड ऐसी दिख रही थी मुझे, एंड फिर मैंने रॉड को रोटेट कर दिया अबाउट सेंटर ऑफ मास ओनली. यहाँ पे let me just draw it properly here. ठीक है, तो ऐसे रोटेट कर लिया मैंने इसको बाय एंगल थीटा में, और अब m by 2 यहाँ पे आ गया है और ये m यहाँ पे आ गया है, और इस एंगल थीटा नॉट से मैंने रोटेट कर दिया है. ओके, एंड दिस इज हैपनिंग इन अ हॉरिजॉन्टल प्लेन, ये वर्टिकली नहीं, ऑपर से देख रहा हूँ ये ऐसे ऐसे मूव कर रहा है. ऑलराइट, एंड यहां पे फिर इसके ऊपर एक रिस्टोरिंग टॉर्क आ गया, एंड दैट रिस्टोरिंग टॉर्क इज इक्वल टू के थीटा नॉट, दैट इज व्हाट दे आर टेलिंग अस इन द क्वेश्चन. ऑलराइट, तो हमें बताना है कि जब ये वापस रॉड इस पे टॉर्क लगा, ये वापस सॉरी ये जब ऐसे थी ऐसे वापस आई, तो इनके पास कुछ एंगुलर वेलोसिटी हो, तो वी हैव टू फाइंड आउट कि व्हाट इज द टेंशन इन द रॉड एट दैट एंड. ओके, सो बिफोर आई मूव फर्दर गाइज, थोड़ा सा हम बेसिक्स और देख लेते हैं which will help us to study this question in a little bit more detail. What are the general equations of the angular SHM? So guys, अगर कोई particle angular SHM कर रहा है, तो जैसे linear SHM कर रहा था, तो उसकी position as a function of time was a sin omega t, where a was the amplitude of oscillation. यहाँ पे theta के terms में बात करेंगे, तो theta is equal to, you can see that, theta is equal to theta max into sin of omega t plus 1. सब कुछ सेम ही है, बस ए की जगह थीटा मैक्स हो गया है एंड एक्स की जगह लीनियर डिस्प्लेसमेंट की जगह एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. फिर मैं यहाँ पे डिफरेंशिएट करूंगा थीटा को विद रिस्पेक्ट टू टाइम, तो वो मुझे एंगुलर वेलोसिटी दे, इसीलिए मैंने यहाँ पे एक दूसरा सिंबल यूज करा है, दिस इज अगेन ओमेगा बट इट इज कॉल्ड कैपिटल ओमेगा.
ये वाला ओमेगा था स्मॉल ओमेगा और ये कैपिटल ओमेगा, ऑलराइट। तो मैंने एंगुलर वेलोसिटी के लिए कैपिटल ओमेगा यूज करा। लेट मी मेंशन दिस आल्सो, दिस इज योर एंगुलर वेलोसिटी एंड दैट इज इक्वल टू थीटा मैक्स इनटू ओमेगा इनटू साइन ऑफ ओमेगा टी प्लस फाइन। एंड गाइज आई होप ये क्लियर है, इस फंक्शन से क्लियर है कि ये जो ओमेगा है ये मैक्सिमम होगा, इसकी वैल्यू होगी ओमेगा टाइम्स थीटा मैक्स। एंड ये कब होगी? जब पार्टिकल मीन पोजिशन पे होगा। ऑलराइट, मीन पोजिशन पे, ठीक है। तो हमें ये सारी चीजें पता लगी, फिर हम इसकी एनालॉजी ड्रॉ कर सकते हैं एंगुलर एसएचएम की विद द लीनियर एसएचएम, कि जो भी चीजें हमने लीनियर में पढ़ी थी उनका इक्विवेलेंट क्या है एंगुलर एसएचएम में। तो थीटा इज इक्विवेलेंट टू पोजिशन, टॉर्क इज इक्विवेलेंट टू फोर्स। इन दैट केस मास जो हम पिछली बार में बात कर रहे थे दैट हैज बीन रिप्लेस्ड बाय मोमेंट ऑफ इनर्शिया। पिछली केस में जो मैं के बार बार लिख रहा था इस केस में मैं सी से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ उसको, और जो वेलोसिटी थी पिछले केस में वो इस केस में एंगुलर वेलोसिटी से रिप्रेजेंट करेंगे, और जो पिछले केस में एक्सेलरेशन थी उसको हम एंगुलर एक्सेलरेशन से रिप्लेस कर रहे हैं। ओके, तो अब मेरे को फायदा क्या हो रहा है इससे, ये एनालॉजी ड्रॉ करने से, कि मैं सीधा कुछ फंक्शन लिख सकता हूँ, ऑल्दो मैं डिराइव भी कर सकता हूँ बट मैं सीधा भी लिख सकता हूँ कि जैसे वेलोसिटी एज अ फंक्शन ऑफ पोजिशन था v इज इक्वल टू ओमेगा अंडर रूट ऑफ ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। यहाँ पे मैं एंगुलर वेलोसिटी के बारे में लिख सकता हूँ कि दैट इज इक्वल टू ओमेगा टाइम्स विच इज द एंगुलर फ्रीक्वेंसी इन टू थीटा एम विच इज द एंगुलर एम्पलीट्यूड का स्क्वायर माइनस थीटा। इज दिस क्लियर गाइस? तो ये सारी चीजें रहेंगी तो हमारे लिए लाइफ इजी भी रहेगी। जैसे पिछले केस में वेलोसिटी थी हाफ एम बी स्क्वायर, यहाँ पे हाफ आई कैपिटल ओमेगा स्क्वायर, और ये फंक्शन हमारे पास आ जाएगा। लेट मी जस्ट मेक अ स्मॉल करेक्शन है, स्क्वायर करूंगा तो वाइज ये आ जाएगा थीटा मैक्स का स्क्वायर, ये सारी चीजें स्क्वायर। अरे सो द काइनेटिक एनर्जी इज हाफ आई ओमेगा स्क्वायर विच इज हाफ आई थीटा मैक्स का स्क्वायर इंटू ओमेगा स्क्वायर इंटू कॉस स्क्वायर ओमेगा टी प्लस फाइन, विच इज काइनेटिक एनर्जी एज अ फंक्शन ऑफ टाइम। एंड काइनेटिक एनर्जी एज अ फंक्शन ऑफ पोजिशन पिछले केस में क्या था? हाफ के ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या हो गया? हाफ सी थीटा एम स्क्वायर माइनस थीटा स्क्वायर। अगेन यू कैन सी द डायरेक्ट एनालॉजी सिमिलैरिटी बिटवीन द रिजल्ट्स। सिमिलरली पोटेंशियल एनर्जी इस केस में है हाफ सी थीटा स्क्वायर, पिछले केस में थी हाफ के एक्स स्क्वायर, अगेन सेम है। एंड यहाँ पे फिर से टोटल मैकेनिकल एनर्जी जब मैं इसको ऐड कर दूंगा तो वो हाफ सी थीटा एम स्क्वायर आ जाएगी, और पिछले केस में क्या थी? हाफ के ए स्क्वायर। सो मीन इफ यू हैव ऑल दीज फंडास क्लियर इन आवर हेड तो बहुत इजीली हम प्रॉब्लम्स को कर पाएंगे। ओके, मूविंग ऑन, तो कमिंग बैक टू द क्वेश्चन, तो हमने इसको थीटा नॉट पे जाके रिलीज करा था, तो ये वापस जब मेन पोजीशन पे आएंगे तो इसके पास कुछ एंगुलर वेलोसिटी होगी। तो लेट्स सॉल्व दैट फर्स्ट ऑफ ऑल, कि कितनी एंगुलर वेलोसिटी होगी व्हेन इट कम्स बैक। सो लेट मी सॉल्व इट हियर। ओके, तो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू फाइंड आउट कि इसके ऊपर जो टॉर्क लग रहा है यहाँ पे दैट इज इक्वल टू के थीटा नॉट एंड दैट हैज टू बी इक्वल टू आई टाइम्स अल्फा। ऑलराइट, दैट हैज टू बी इक्वल टू आई टाइम्स अल्फा। एंड आई क्या है यहाँ पे? आई इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट द पॉइंट ऑफ सस्पेंशन विच इज द सेंटर ऑफ मास इन दिस केस। तो यहाँ पे आ जाएगा टॉर्क विच इज इक्वल टू के थीटा नॉट is equal to moment of inertia क्या आ जाएगा guys m by 2 into 2l by 3 का whole square plus m into l by 3 का whole square। I hope you can see कि distance from the center of mass is 2l by 3 for m by 2 तो उसका moment of inertia आ गया, और l by 3 for m तो उसका moment of inertia आ गया, and that is equal to this। Is this clear guys? यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि जो एंगुलर एक्सेलरेशन आ जाएगी, अच्छा इसको मेरे को सिंप्लीफाई करने दो, तो दैट विल बी के टाइम्स थीटा इज इक्वल टू गाइस यहाँ पे 4/9 आएगा इफ यू कैन सी दिस एक्सप्रेशन हियर। तो यहाँ पे आ जाएगा m by 2 into 4/9 which will become 2/9 और यहाँ पे 2/9 plus 1/9। तो यहाँ पे जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो मैं लिख लेता हूँ दैट विल बी 2/9 plus 1/9 ml स्क्वायर times अल्फा। तो यहां पे अब मेरे पास फिर से इक्वेशन ऑफ एसएचएम दिखने लग गई है कि अल्फा इज इक्वल टू थ्री
के डिवाइडेड बाय एम एल स्क्वायर इनटू थीटा, क्योंकि 2/9 + 1/9 विल बी इक्वल टू 3/9 व्हिच इज 1/3, 3 ऊपर चला जाएगा, एम एल स्क्वायर नीचे आ जाएगा, गिविंग मी द एंगुलर फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशंस इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 3k by m l square, all right, and angular frequency अगर मेरे पास आ गई है यहाँ पे guys, wait a minute just, all right, तो अब मेरे पास angular frequency आ गई है guys, तो let me just make some space here, इसी पे मैं कर देता हूँ यहाँ पे solve. अब मेरे पास एंगुलर फ्रीक्वेंसी आ गई, तो मैं बोल सकता हूँ कि जब ये रॉड अपनी मेन पोजीशन पे वापस आएगी तो उसके पास कुछ एंगुलर वेलोसिटी होगी, और वो एंगुलर वेलोसिटी इंस्टेंट पे कुछ होगी ओमेगा मैक्स. एंड गाइस यहाँ पे अगर इफ आई सॉल्व दिस, कि जब वो वापस आएगी इस ओरिएंटेशन में रॉड मेन पोजिशन पे, so it will have some angular velocity omega max, and that should be, according to our discussion just before this, has to be equal to angular frequency times theta max, or theta max, हम maximum angle कितना लेके गए थे, theta, alright, तो angular frequency हमने निकाल ली है, theta नॉट हमें दे रखा है, तो हमें omega max आ गया. और फिर अगर कोई particle circular motion exhibit करता है with angular velocity omega max, तो उसको एक centripetal acceleration चाहिए, तो वो कौन दे रहा होगा, वो tension force दे रही होगी, which is directed towards the center of mass, जो उनका center of rotation है यहाँ पे. And फिर मैं बोल सकता हूँ कि tension force is equal to, जो tension force यहाँ पे लग रही होगी, that is equal to mass times the acceleration, the centripetal acceleration, which will be equal to omega max का square times उसका circle का radius, which is L/3. Alright, तो guys हमें omega max की value पता थी, हमें ये सारी चीजें आ गई हैं, तो बस मैं ओमेगा मैक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दूंगा, तो व्हाट आई गेट इज दैट विल बी इक्वल टू, यहाँ पे लिख लेता हूँ, दैट इज एम इनटू ओमेगा स्क्वायर थीटा नॉट स्क्वायर, सो थीटा नॉट स्क्वायर और ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी गाइस 3k/ml² राइट इनटू L/3. तो गाइस m और m कैंसिल आउट हो जाएगा, 3 और 3 कैंसिल आउट हो जाएगा, एक l न्यूमरेटर में जो था वो कैंसिल हो जाएगा डिनोमिनेटर वाले l स्क्वायर में से, एंड यू विल गेट, यू कैन सॉल्व दिस, k इज इक्वल टू k थीटा नॉट स्क्वायर बाय, व्हिच इज योर d ऑप्शन, सो दैट इज द करेक्ट ऑप्शन. तो अगेन लेट मी रीकैप दिस, क्योंकि थोड़ा सा बहुत सारी चीजें थी यहाँ पे. तो पहले तो जो हमने सस्पेंशन वाला पॉइंट था वो सेंटर ऑफ मास था, तो हमने देखा कि 2L/3 और L/3 से सेंटर मास लोकेटेड है, और वहां से हमने सस्पेंड करता है. फिर हमने देखा कि अगर थीटा एंगल से रोटेट करते हैं तो कुछ टॉर्क लगता है, दैट इज इक्वल टू के थीटा के बराबर, एंड दैट हैज टू बी इक्वल टू द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस रॉड मास सिस्टम अबाउट सेंटर ऑफ मास इनटू अल्फा. हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाला, एंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमने यहाँ पे देखा, दैट इज m/2 इनटू 2L/3 का स्क्वायर प्लस m इनटू L/3 का होल स्क्वायर इनटू अल्फा. और फिर हमने यहां से सॉल्व करके हमने ये चीज निकाल ली, k theta is equal to 2/9 + 1/9 ml square into alpha, 2/9 + 1/9 is 1/3, और हमने ये equation finally निकाल लिया solve करके, कि alpha is equal to 3k ml² into theta, और इसको use करके हमने फिर angular frequency of oscillation निकाला. और फिर हमने देखा था कि अगर मैं किसी particle को extreme position से release करता हूँ, जब वो main position में आता है, तो उसके पास जो value होती है velocity की, that is a omega. सिमिलरली जो एंगुलर वेलोसिटी होती है उसके इसमें, दैट इज ओमेगा टाइम्स थीटा मैक्स. तो हमने देखा कि जब वो रॉड रोटेट करके मेन पोजीशन पे वापस आएगी, उस रॉड के पास कुछ एंगुलर वेलोसिटी होगी ओमेगा इनटू थीटा नॉट, बिकॉज थीटा नॉट वाज द मैक्सिमम एंगल बाय विच वी रोटेटेड. एंड फिर हमने बोल दिया कि जो टेंशन फोर्स लग रही होगी, दैट विल बी इक्वल टू मास टाइम्स द सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन नीडेड. तो एम एक L/3 रेडियस के सर्कल में घूम रहा है ओमेगा मैक्स वेलोसिटी के साथ, दैट इज एम ओमेगा स्क्वायर L/3 टेंशन. ओमेगा स्क्वायर की हमने वैल्यू डाल दी, ओमेगा मतलब कैपिटल ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू डाल दी, हमारे पास जो टेंशन आ गई, दैट इज k थीटा नॉट स्क्वायर बाय. आई होप दिस इज क्लियर.
So let's move on. Okay. Now guys, very rarely, but yes, sometimes these questions also come. They are from damped oscillations. All right. So ek baar question padh lete hain. A damped harmonic oscillator has a frequency of 5 oscillations per second. The amplitude drops to half its initial value for every 10 oscillations. The time it will take to drop to 1/1000 of the original amplitude is close to. So I hope guys question clear. Har 10 oscillation ke andar, what is happening is ki uska amplitude half ho jata hai apne purane wali. For example, हमें दे रखा है कि 5 oscillations का टाइम है 1 सेकेंड, तो मेरे पास 10 oscillations का टाइम हो जाएगा 2 सेकेंड. और हमें दे रखा है कि 10 oscillation के अंदर amplitude हमेशा half हो जाता है, amplitude decreases by half. तो यहां पे मैं बोल सकता हूं गाइस, just a minute, yahan pe shayad clear nahi hai. This is 10 oscillations. All right. So amplitude decreases by half. To hume de rakha hai ki main batana hai ki kitni der mein 1/1000 ho jayega wo original amplitude. So guys, damped oscillation ke liye basically hame kuch cheeze yaad rakh leni chahiye ki damped oscillations ke liye jo equation of SHM hoti hai wo kuch aisi hoti hai, y is equal to a times e to the power minus b by 2m, which is called the damping constant. इसको कई बार K से भी represent करा होता है. All right, into sine of omega dash t plus phi naught. तो यहाँ पे और normal SHM में difference क्या है कि पिछले केस में जो amplitude था वो A fix था. यहाँ पे जो ये चीज़ है, this is the entire thing amplitude. और ये time के साथ decrease हो रहा है, exponentially decrease हो रहा है. All right, and हमारी जो angular frequency है पिछले केस में under root of K by m थी, यहाँ पे under root of K by m minus b square by 4m square. ये जो डैम्पिंग कांस्टेंट था उसका स्क्वायर हमने सबट्रैक्ट कर दिया. ऑलराइट, तो बट मेन चीज जिससे क्वेश्चन आते हैं ये इस चीज से नहीं आते हैं, वो इसी से आता है कि एम्पलीट्यूड का वेरिएशन विद टाइम का है, कि जो एम्पलीट्यूड ऑसिलेशन है दैट इज बेसिकली दिस a into e to the power minus b by 2m. और इसकी भी जरूरत नहीं पड़ती है गाइस minus b by 2m की, यू कैन जस्ट सिंपली इमेजिन कि इस पर सेट दैट इज a times e to the power minus k. सिर्फ इतना याद रखेंगे हमारा डैम्ड ऑसिलेशन का सारा काम हो जाएगा. ऑलराइट, so let's go back to the question and solve this problem. A damped harmonic oscillator has a frequency of 5 oscillations per second. The amplitude drops to half its value for every 10 oscillations. The time it will take to drop to 1/1000 of the original amplitude is close to. So pehle to isko ek likh lete hain ki as amplitude as a function of time was a into e to the power minus k times t. तो एम्पलीट्यूड बिकम्स हाफ इन टू सेकेंड्स, तो ए बाय टू इज इक्वल टू ए इनटू ई टू द पावर माइनस के और टाइम की वैल्यू टू डाल दो. ऑलराइट, तो यहाँ पे ए कैंसिल हो जाएगा, यू विल गेट ई टू द पावर माइनस के इनटू टू इज इक्वल टू 1/2 और ई टू द पावर 2k इज इक्वल टू 2. और फिर दोनों साइड का लॉग ले लूंगा गाइज में, तो आफ्टर टेकिंग लॉग आई विल हैव 2k लॉग विद बेस e अगर लेता हूँ तो 2k इज इक्वल टू ln ऑफ 2. Which gives me the damping constant simply, and the damping constant k is equal to ln of 2 by k. So मेरे पास ये value आ गई. अब हमें बोला है कि यार amplitude निकालना है कितनी देर में 1/1000 हो जा रहा है. Alright, तो 1/1000 is equal to then a into e to the power minus k t dash, but t dash निकालना है इसमें. तो मेरे पास फिर से आ जाएगा. This implies e to the power minus k t dash is equal to 1/1000, which means e to the power kt dash minus sign हटा दिया यहाँ पे exponent से, that becomes 100,000. फिर मैंने log ले लिया दोनों का, तो kt dash is equal to ln of 1000, which is nothing but 3 times ln of 10. And k की value हमें पता थी, तो ये आ जाएगा मेरे पास. k की value कितनी निकाली थी गाइस, ln of 2 by 2. यहाँ पे आ जाएगा k, sorry, t dash is equal to 3 ln of 10 divided by ln of 2 by 2, which is equal to 6 into ln of 10 divided by ln of 2. So guys, ye ln dono upar niche hai, isko main log to the base 10 mein convert kar sakta hun. So this will mean t dash is equal to
6 times log of 10 to the base 10 divided by log of 2 to the base 10. Base change कर दिया मैंने. All right. And guys, log of 10 to the base 10 is 1. And log of 2 to the base 10 is 0.3. So this becomes 6 divided by 0.3, which is 20 seconds. So in 20 seconds, the amplitude will become 1 by 1000th of its original value, the starting value. All right. So guys, ye main cheeze hain jinse questions aate hain SHM ke andar. There are many more things that we can discuss. Ye displaced SHM ke agar mean position x is equal to 0 nahi, x is equal to a hai, to kaise solve karna hai. Phir graphs of potential energy and kinetic energy, wo bhi hum dekh sakte hain, usse bhi questions aa sakte hain. And angular SHM ke andar bhi again many more type of questions can come. But agar humne ye wali sari cheeze hamari clear hai, to we can be very confident ki baaki cheeze bhi ho jayengi. So let's stop here. And hopefully you enjoyed this session. And guys, happy learning and best of luck.